क्या सोते समय आपको भी खर्राटे आते हैं? सोते समय सांस लेते और छोड़ते समय तेज आवाज़ के साथ वाइब्रेशन होना स्नोरिंग कहलाता है। ये स्थिति सोने के बाद कभी भी शुरू हो सकती है और कभी भी बंद हो सकती है। खर्राटे की आवाज़ ज़रूरी नहीं कि नाक से आती है, ये मुंह, नाक कहीं से भी आ सकती है। खर्राटे कई कारणों से आ सकते हैं। कभी कभी ये गंभीर व्यवस्था समस्याओं की ओर इशारा भी करते हैं। तो चलिए जानते हैं खर्राटे क्यों आते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि ये खर्राटे होते क्या हैं। अगर आपको भी खर्राटे आते हैं तो घबराए नहीं, ये बहुत ही आम समस्या है और इसके कई कारण हो सकते हैं। आप गहरी नींद में होते हैं तब आपके तालू और जीभ और गले की मांसपेशियों स्थल हो जाती हैं। आपके गले के ऊतक वायुमार्ग और आंशिक रूप से अवरुद्ध करते हैं, जिसके कारण कंपन होती है। ऐसे में आपका वायुमार्ग जितना ही संकरा होता है, सांस लेना उतना ही कठिन होता है और कंपन की वजह से खर्राटे आते हैं। खर्राटे आने के अनेक कारण होते हैं, जैसे कि फर्स्ट है मोटापा। मोटापा खर्राटे का एक मुख्य कारण है। इससे गर्दन पर ज़्यादा मांस लटकने से सांस की नली दब जाती है और सांस लेने में दिक्कत होती है। सेकंड है शराब। शराब का अत्यधिक सेवन कई बार गले की मांसपेशियां फैल जाती हैं, जिससे खर्राटे की समस्या उत्पन्न हो जाती है। जब गले और जीभ की मांसपेशियां कमजोर होने लगती हैं, लटकने लगती हैं और वायु मार्ग का रास्ता अवरुद्ध होता है। उम्र बढ़ने के साथ इस समस्या का होना आम बात है। थर्ड है गलत तरीके से सोने से भी गले के पीछे का भाग संकीर्ण हो जाता है और खर्राटे आते हैं। नाक के वायु मार्ग में किसी भी कारण से रुकावट खर्राटे की वजह बन सकता है। यदि किसी इंसान की गर्दन छोटी हो तो भी सांस लेते समय खर्राटे की समस्या उत्पन्न हो सकती है। अब बच्चों को खर्राटे क्यों आते हैं, ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है। नाक की हड्डी टेढ़ी होने के कारण भी खर्राटे आ सकते हैं। टॉन्सिल बढ़ने के कारण भी खर्राटे आ सकते हैं। जुकाम की वजह से भी खर्राटे आते हैं। हमारी जो जीभ होती है, अगर वो मोटी होती है तो तब भी खर्राटे आ सकते हैं। खर्राटे बंद करने के घरेलू उपाय क्या हैं? खर्राटों से छुटकारा पाने के लिए भी निम्नलिखित उपाय होते हैं। फर्स्ट है जैतून का तेल। खर्राटे की समस्या को दूर करने के लिए जैतून का तेल बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, जो सूजन की समस्या को दूर करने में मदद करते हैं। रात को सोते समय नाक में 2 बूंद जैतून का तेल डालने से सांस लेने में परेशानी नहीं होती है और खर्राटे से दूर रहने में मदद मिलती है। सेकंड है हल्दी। हल्दी नाक के कंजेशन और सूजन को दूर करने का काम करता है। नियमित रूप से रात को सोने से पहले 1 गिलास दूध में 1 चुटकी हल्दी का सेवन खर्राटे की समस्या को दूर कर सकता है। हल्दी में मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीवायरल गुण होते हैं और भी कई सारी समस्याओं से छुटकारा दिलाता है। थर्ड है शहद। शहद में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी माइक्रोबियल गुण पाए जाते हैं, जो आपको सांस लेने के किसी भी तरह की समस्या को दूर करते हैं और खर्राटे आने से बचाते हैं। 1 गिलास पानी में लगभग 1 चम्मच शहद मिलाकर पीने से आपको फर्क नजर आ जाएगा। देसी घी। खर्राटे की समस्या को दूर करने के लिए देसी घी बहुत काम की चीज़ है। नियमित रूप से देसी घी की कुछ बूंदें नाक में डालने से खर्राटे की समस्या को जड़ से ख़त्म किया जा सकता है। लहसुन। साइंस की समस्या से भी खर्राटे की स्थिति उत्पन्न हो सकती है और इसके लिए लहसुन काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद साबित होता है। रात को सोने से पहले लहसुन को भूनकर गुनगुने पानी के साथ लेने से खर्राटे को दूर किया जा सकता है। खर्राटे की समस्या होना बहुत आम बात है और ये कई कारणों से हो सकती है। सांस लेने के वायु मार्ग में किसी भी तरह के अवरोध होने के कारण ये समस्या उत्पन्न हो जाती है। अगर आपको भी सोते टाइम खर्राटे आते हैं तो आप भी इन चीज़ों का इस्तेमाल करके देखें, आपको भी खर्राटे आना बंद हो जाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपकी इस वीडियो के लिए क्या राय है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।